वीडियो गाइस और कल जरा फाइटर गेम जल्दी से उसको स्टार्ट करते हैं वार कूद भी दो ओपन गेम कर दिए जल्दी से खेलते हैं लेट्स गो जल्दी से गाइस चलते हैं लेट्स गो अरे चालू हो जाए चलो गाइस बनाते गाइस गाइस जब चालू होगा कभी अरे चालू हो गया बोलते चलो गाइस जल्दी से इसको खेले लेट्स गो अभी से 5 और 5 हो गए 5 मिनट 30 सेकंड चलो गाइस चालू हो गया ये मेरा ही वाला उनको तो आजा मेरे रेडार में आजा इसको छोड़ते हैं वो मैंने भी मार दिया इसको तो मेरा किसी और नहीं किसी और बस मेरे फाइट मार नहीं थी मेरी यार आरपीजी खत्म हो गई मिसाइल खत्म हो गई है ये बस अरे बच गया आग लग गई बनाना पड़ेगा तो सामने अरे हेल्थ लाइन है सामने तो कितने हैं अरे क्या नहीं सब मेरे पीछे क्यों पड़ रहे हैं यार एकदम टक्करी थे ये दोनों अब मैं बचाऊंगा बैंक
मेरे पंगा लेगा पंगा देखने लगा ये बंदा ये मेरे पंगा लेंगे इसकी एक वो आ रहा है बस मैं जीत चुका हूँ सबसे ज्यादा जीतते किसने विनर सेवा ये भगवान की पिक्चर लगता है अब तीसरे सीट पहन के आई है तभी काफी अगर आपसे मिलते हैं जल्दी से लॉग इन चलो चल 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 अब गिफ्ट मिल रहा है तो बहुत सही और मैं इसमें भी मिल रहे हैं बहुत सही एक और बहुत सही एक और बहुत सही और सभी तो तीन है तीन तीन ठीक है इसको करते हैं ये पर्सनालिटी की तो इसकी नहीं एक नंबर तो रोस्टी मिले पूरे हो गए ना पूरे पूरे इसको अरे जल्दी आना तुमको 10 चलो जल्दी अरे जो एक बॉक्स और होगा शायद इसमें आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय।